यह फोर्ड कंपनी की गाड़ी है, फोर्ड एंडीवर 4 व्हील ड्राइव 2020 मॉडल, फुल ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। व्हील में आवाज़ आ रही है, इस प्रॉब्लम को करेंगे सॉर्ट आउट। MH कार केयर टेक्निकल ऑटो करते हैं प्रॉब्लम को। बिल्कुल कौन सी आवाज़ आ रही है? ची ची, ये देखो आपको भी आ रही होगी आवाज़, ये ची ची ची। ये बिल्कुल एंडीवर में पीछे को, थोड़ी सी पीछे को लेना, ये आवाज़ आ रही है इसमें एंडीवर में। कल कर लेंगे 20 मॉडल, तो इसमें आवाज़ का इश्यू है। बोल्ड लूज कर इसके, लेफ्ट टायर। कौन सी आवाज़ है इस गाड़ी में? इसके क्या ब्रेक शू ख़त्म हो गए हैं या कोई पत्ती ख़राब हो गई है? पत्ती की वजह से भी आवाज़ आती है, कभी कभी लगता है कि ब्रेक शू या कोई पत्थरी वगैरह फंस जाए तो भी आवाज़ आती है। अभी हम चेक करके दिखाएंगे। तो अभी ये नई गाड़ी है 2020 मॉडल, देखो ये आवाज़ आ रही है। अभी हम चेक करेंगे खोल के कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। बस इतनी सी। ये फोर्ड एंडीवर है, ऑटोमेटिक, ये 4x4 है। काम करने से पहले गाड़ी में स्टैंड लगा ले, क्योंकि भारी गाड़ी है, पत्ती मुड़ गई है यार। इसके डिस्प्ले भी खोल दिए। इसमें इस पत्थर की वजह से कितनी गंदी आवाज़ आ रही थी। इसमें बजरी फंसी हुई थी, ये पत्थर, ये आपको भी दिख रहा होगा कितना सा पत्थर है। ये इतना शोर कर रहा था, इतनी गंदी आवाज़ थी इसकी पत्थर की। यार इसके साथ प्लेट तो नहीं खराब होगी? नहीं, प्लेट नहीं खराब हुई, अभी बच गई है आपकी। निकालो भाई इसको, दिखाओ। ये भाई शाबाश, ये देखो कितना सा पत्थर था। ये जरा सा पत्थर से इतनी गंदी आवाज़। लगा रहा आने में है? अब कोई आवाज़ नहीं है, इसको फिट कर दिया। टेस्ट ड्राइव लेंगे इसकी। ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। बने रहिएगा हमारे YouTube चैनल पे। मिलते हैं अगली वीडियो में।